Welcome back to my channel. So today I am finally sitting down to record a hashtag pointless stories with Aditi. The first one got a lot of love from your side and I'm super grateful for how you guys responded, you guys commented on the topic and you guys could relate to problems we have with parents and a little bit about understanding their perspective. And mujhe bahut acha laga ki wo topic jisse mujhe koi umeed nahi thi, I just wanted to let things out of my chest and you guys just could relate to it, and that is why I thought of another topic and taking up a topic which is very personal to all of our hearts. I am 24 now and I've had my fair share of experiences with guys in relationships, with guys that don't want to be in a relationship with me and everything of that sorts. And that is why main pointless stories with Aditi mein hamesha apna personal experience share karti hu, because obviously I'm not perfect, obviously I have gone through some really bad shit in my life. So I'm gonna start with what is love. Now love sabke liye ek different meaning hold karta hai life mein. Personally for me, what I have gathered through the experience, now let's talk about jo first love hota hai ya phir school mein ya college mein, jab bhi you get into a relationship, mujhe samajh nahi aati ye baat ki kyun hum kisi ko agar pasand karte hain to uske sath straight away hum bol ke I love you, I like you, seedha relationship mein aane ki jaldi mein hum kyun hain. And that is partially because of society we live in, because India mein pehle hi dating ka concept itna sahi nahi hai, acha nahi mana jata, especially for a girl wo kitne ladkon ko date kar rahi hai. And even if you're looking for options, like mujhe isse bhai dear zindagi ka scene yaad aata hai jisme Shahrukh Khan gives her advice on how to find a perfect chair, tum har chair pe baith ke dekhoge and you know tum kuch bhi apne liye choose karne jaate ho, you really want to have experiences with them, you really want to see if it's comfortable, if I feel good with it. And agar hum ek non living thing ke sath aisa kar rahe hain to ek living thing ke sath hum itni jaldi, hame kya machi hui hai mujhe samajh nahi aata. So for me love is not like jaldbazi mein kuch bhi kar lena, because I am a very, I used to be that kind of person, because school mein sabke boyfriends hote the, sabka वही ना आंखों ही आंखों में इशारे चलते रहते थे. एंड यू गाइस मस्ट बी रिलेटिंग टू दिस, बिकॉज सबके साथ ऐसा हो चुका है, अगर नहीं हुआ तो उन्होंने अपने आसपास ये देखा तो होगा ही. बट या मैंने भी ये सब देखा है. एंड व्हेन आई केम टू नो दैट अ गाय लाइक्स मी और इफ गाइज लाइक मी, यस मैंने उन्हें भाव दिया. आई फील रियली सॉरी फॉर द गाय हु डेटेड मी, बिकॉज आई वॉज नॉट प्रिपेयर टू बी अ गर्लफ्रेंड, आई वॉज नॉट प्रिपेयर टू बी इन लव, एंड आई डिडंट इवन नो व्हाट लव इज इन द फर्स्ट प्लेस, बिकॉज फॉर मी लव वॉज लाइक दुनिया को दिखाना कि वी आर अ कपल, मीठी मीठी बातें करना, मिलना, जाके बाहर खाना, एंड जस्ट ऑल अबाउट रोमांस. लाइक पहली बार ये होता है तो यू गाइज विल ऑलवेज हैव दिस काइंड ऑफ अ थॉट, बट वी ऑल नो दैट इज इट्स नॉट ट्रू. एंड व्हेन थिंग्स गॉट बैड, और जब आप पहली बार रिलेशनशिप में होते हो, insecurities tend to kick in. If your guy talks to a person, if your guy is talking to an ex, agar aapka banda kisi ladki ke bare mein zyada baat kar raha hai to aap ye feel karne lag jate ho ki you know ye aajkal iska naam zyada to nahi ho raha, aur aaj ye kya, what's going on, ki he is with me and baatein uski ho rahi hai, bahut sari cheeze aa jati hain. और दीज थिंग्स विल इवेंचुअली ग्रो व्हेन, अभी तो तुम स्कूल में हो, मिल सकते हो, दीज थिंग और कॉलेज में, दीज थिंग्स विल इवेंचुअली ग्रो व्हेन यू गाइज हैव टू सेपरेट जॉब्स, यू गाइज हैव योर ओन फ्रेंड सर्कल्स, एंड तब तुम्हें नहीं पता होगा कि उसकी फ्रेंड कौन है, वो किससे मिल रहा है, वो किससे बातें कर रहा है. सो इट्स रियली इंपॉर्टेंट टू हैव अ ट्रस्ट बिफोर हैंड एंड हैव अ प्रिटी गुड इक्वेशन विद ईच अदर, दैट इफ वी टॉक टू दिस और दिस पर्सन वी आर कूल विद ईच अदर, बिकॉज हमें जो है that is in like not comparable to any of your friends, and you should have that kind of a security. Itni to relationship mein banti hai. And I really don't, for me, mere ko bahut sare questions bhi maine pucha tha apne Instagram pe ki pointless story se related I'm taking this relationships wala topic, to sabse most asked questions, like I got about 60 plus questions on this, ki why am I against the concept of relationship, like getting into a serious relationship. That is why
आई वॉन्टेड टू क्लियर दिस आउट कि आई एम नॉट लाइक मेरा मन नहीं करता क्या मेरा मन नहीं करता मेरा बॉयफ्रेंड हो जिससे मैं अपना बोलूँ एंड अपने फ्रेंड्स अपने फैमिली से अच्छी तरह इंट्रोड्यूस कराऊँ. मेरा सब कुछ मन करता है. आई एम 24 ईयर्स ऑफ एज एंड आई थिंक आई ओ इट टू माई सेल्फ कि एज अ गर्ल आई शुड हैव अ बॉयफ्रेंड आई शुड हैव फन विद हिम एंड ऑल ऑफ दैट. बट दिस इज नॉट माई मेजर कंसर्न राइट नाउ क्योंकि मेरी 11th 12th मेरे इसी रिलेशनशिप प्यार मोहब्बत और वो नकली ढकोसलों की वजह से खराब हुई. आई रियली डोंट वॉन्ट एनी थिंग टू इफेक्ट माई करियर राइट नाउ. एंड अगर करियर को असाइड भी रखे आई रियली वॉन्ट माई मेंटल पीस. और जब मैं आजकल के कपल्स को रिलेशनशिप में देखती हूँ मेरा मन उठ जाता है इन सब चीज़ों से बिकॉज हर दूसरे दिन लड़ाई होती रहती है एंड आई एम नॉट इन सपोर्ट ऑफ सच लड़ाई. सच लड़ाइज ऑन पेटी इशूज के तुमने उससे बात कर ली तेरी वो फ्रेंड है. एंड आई रियली डोंट गेट सच गर्ल्स और इवन बॉयज जो इतना इनसिक्योर हो जाते हैं जस्ट बिकॉज देयर गर्ल और देयर सिग्निफिकेंट अदर इज टॉकिंग टू समवन और उनकी एक बहुत अच्छी फ्रेंडशिप मेंटेन हो गई है एंड दे जस्ट गेट जेलस एंड यू आर इन नो पोजिशन टू कंट्रोल देयर लाइफ एंड टेल देम कि उससे बात तुम नहीं करोगे. If you feel things are fishy between them, then obviously you can go and tell them that this person is making me feel uncomfortable. I'm getting bad vibes from them. So please keep in mind. That's all you can do. And uske baad aapke partner responsible hain ki wo uske liye kya step lete hain. You can just make them aware of your problem with them. But you can't dictate their life ki ye karo ya wo karo. Because after a point, agar tum is cheez ko ek habit bana loge na, after a point yahi hoga. कि दे विल गेट फेड अप ऑफ योर बुलशिट दे विल गेट फेड अप ऑफ योर रोका टोकी दे विल फील सफोकेटेड फ्रॉम यू एंड देन जो बाद में तुम्हें कुचू कुचू करके मना भी लेते थे ना इवन इफ इट्स अ गर्ल और अ बॉय आगे जाके वो भी आपको आंसर बैक करना स्टार्ट कर देंगे एंड देन वो टसल विल गो ऑन एंड ऑन एंड ऑन एंड ऑन एंड दैट इज वाई आई रियली डोंट वॉन्ट टू बी इन अ रिलेशनशिप बिकॉज आई नो आई हैव सच काइंड ऑफ प्रॉब्लम्स. I was a damn jealous and possessive girlfriend. I was like, oh, all the freaking time. And that is why I don't feel like I need someone in my life to control my mind like that. And agar usse baat na ho kuch din, agar wo busy ho, ya agar wo kisi aur ladki se baat kare, kisi aur ladki ke bare mein baat kare, to mere mind mein itna ghapla hone lage ki main apni life jeena bhool jaun. Because I have done all of those things in the past and I would really love to avoid these things in future. So main dating ka concept isliye sahi samajhti hu. Now dating doesn't mean ki aapko physical hona kisi ke sath zaruri hai. I mean if you want to do it, if you are above a certain like adult age and if you want to, that's all fine. I'm like no judgments passed, but it's not necessary to do certain things that couples do. It's not like make your own rules. I think relationship advice jo log dete hai na, it's the most hypocrite thing and the most fake thing with a lot of double standards. Jo log relationship mein hote hai ya jo log single hote hai wo aapko relationship advice apni thope, because kabhi bhi one way nahi ho sakta aap अपने सिग्निफिकेंट अदर्स के साथ डील करने के लिए इन माई ओपिनियन. सो मैं जब किसी के साथ डील करती हूँ या मैं किसी की वेज देखती हूँ आई माइट नॉट अग्री विद दैट एंड दे माइट नॉट अग्री विद मी एंड दैट्स कम्प्लीटली ओके. नोबडी हैज़ टू अग्री विद अ रिलेशनशिप और अ डेटिंग टर्म दैट यू गाइज हैव बिटवीन यू. हु the hell is the third person to comment on that? Do whatever floats your boat. So my whole point is ki relationship ki jaldi mat karo. पहले समझो कि प्यार एंड लाइकिंग इन्फैचुएशन में डिफरेंस क्या होता है. प्यार में यू कांट कंट्रोल अ पर्सन, यू कांट डिक्टेट अ पर्सन, यू कांट होल्ड ऑन टू अ पर्सन एंड यू सर्टनली कांट कीप एक्सपेक्टेशंस. दैट इज द सेकंड पॉइंट दैट आई हैव लर्न्ड फ्रॉम माय लाइफ एंड फ्रॉम माय पास्ट रिलेशनशिप्स कि आप एक पर्सन पे इतनी सारी एक्सपेक्टेशंस नहीं थोप सकते हो. दैट पर्सन has their own baggage. अगर आप अपने किसी relationship से एक baggage लेके दिमाग में घूम रहे हो कि मेरे साथ ये हुआ था, I don't want कि इस relationship में मेरे साथ हो, things are going really well for me. So the other person, उसका चाहे experience ना हो तो वो तो completely new है. And अगर उसका कोई past experience या experiences हुए, so they are carrying their own baggage जो उनके साथ हो चुका है, उनके perspective में उनके साथ गलत हुआ. And if you show that kind of traits or that kind of behaviors, it can trigger them just like अब मेरे साथ क्या होता है, मुझे कोई मेरी लुक्स पे, द पर्सन आई एम डेटिंग, अगर कोई मेरी लुक्स पे मुझे बोले तो मुझे बुरा लगता है.
जस्ट बिकॉज अगर वो अच्छी तरह से पुट थ्रू नहीं हो रहा, इफ इट्स लाइक तुम्हारी हेल्थ लाइक खराब हो रही है एंड यू आर ऑल्सो लाइक गेनिंग वेट एंड दैट्स नॉट गुड फॉर योर प्रोफेशन, आई वुड टेक इट अच्छी तरह से इन अ गुड वे. बट अगर यही चीज बोली जाए कि ओ तुम टैन हो गई हो, तुम काली हो गई हो, या तुम्हारा उसका उस लड़की का डिम्पल पड़ता है तुम्हारा क्यों नहीं पड़ता, एंड कंपेयरिंग लाइक बेसिक कंपेयरिंग टू अदर गर्ल्स एंड गर्ल फ्रेंड्स ऑफ माई सिग्निफिकेंट अदर, देन आई वुड टोटली टेक इट इन अ रॉन्ग वे बिकॉज आई हैव माई इमोशनल बैगेज फ्रॉम माई पास्ट रिलेशनशिप वेयर द गाय यूज टू कंपेयर मी विद अदर गर्ल्स एंड न्यूमरस ऑफ गर्ल्स एंड लाइक मी बींग अ कम्प्लीट इडियट. मेरा इमिजिएट रिएक्शन यही था कि ओ आई वॉन्ट टू बी लाइक दीज गर्ल्स बिकॉज जो मेरा बॉयफ्रेंड है वो ऐसी लड़कियों को पसंद करता है, मेरे बॉयफ्रेंड को पतली लड़कियाँ एकदम स्किनी लड़कियाँ पसंद है, मेरे बॉयफ्रेंड को गोरी लड़कियाँ पसंद है, मेरे बॉयफ्रेंड को डिम्पल्स. यू नो वॉट आई डिड फ्रॉम माई लाइक इन माई पास्ट रिलेशनशिप, आई यूज टू लाइक पोक माई बोथ माई चीक्स लाइक दिस एवरी डे for a minimum of 1.5 years just to get dimples and just to be accepted by the person I love. Now, I don't want to get emotional, but I'm such a cry. Oh, I don't want to get emotional, but this is the worst thing that you could do to yourself and, you know, change yourself for someone to just be accepted. When there is nothing wrong with you at the first place, girls can get pretty emotional. वो पहली बार में नहीं बोलती. लाइक आई एम द काइंड ऑफ पर्सन हु जस्ट बॉटल्स इट अप एंड बॉटल्स इट अप एंड वन डे आई ब्लास्ट लाइक अ वोल्केनो एंड आई एम वर्किंग ऑन इम्प्रूविंग माई सेल्फ इन दिस क्राइटेरिया. बट टिल द टाइम मैं पूरी तरह से इस क्राइटेरिया में ठीक नहीं हो जाती, द वे आई डील विद इट, मे बी इट्स रॉन्ग, इज दैट मेरा रोना निकल जाता है बोलते बोलते व्हेन वो वोल्केनो फूटता है, तो मेरा रोना निकल जाता है. एंड दैट इज समथिंग कुछ लोगों को पसंद नहीं आता एंड दे आर लाइक व्हाई यू बीइंग सच अ क्राई बेबी, व्हाई आर यू सो इमोशनल, व्हाई आर यू ओवरथिंकिंग. एंड टू दैट आई वांट टू से कि गर्ल्स ऐसी ही होती हैं. सो गाइज, इफ एनी गाइज वॉचिंग दिस वीडियो राइट नाउ, डो नॉट कंट्रोल इमोशंस ऑफ योर गर्ल, यू चोज हर इन द फर्स्ट प्लेस. अगर आप किसी के साथ रिलेशनशिप में आते हो, किसी को आप डेट कर रहे हैं, किसी के साथ आपकी अटैचमेंट है, यू गाइज शुड नो द प्रोज एंड कॉन्स ऑफ द पर्सन. कोई भी परफेक्ट नहीं होता. इफ द गाय हैज एंगर इशूज, द गर्ल इज ओवर इमोशनल. सो अपने अपने क्वर्क्स और अपने अपने बैड हैबिट्स, बैड पॉइंट्स भी एक्सेप्ट करो. एंड इफ यू वॉन्ट टू से समथिंग, बी पोलाइट टू देम. कंस्ट्रक्टिव क्रिटिसिज्म दो, दैट्स द बेस्ट थिंग दैट यू कैन डू. एंड इतना तो आप अपने पार्टनर से एक्सपेक्ट कर ही सकते हो यार, कि अच्छी वे में वो आपसे बात करे. अगर आपका पार्टनर आपसे अच्छी वे में ही बात नहीं कर रहा, तो क्या फायदा रिलेशनशिप में होने का या किसी को डेट भी करने का. बिकॉज द बेसिक थिंग दैट यू कैन डिमांड फ्रॉम समवन यू आर डेटिंग और यू लव इज रिस्पेक्ट एंड अ गुड वे ऑफ टॉकिंग. एंड ऑल्सो जब बहुत ज़्यादा झगड़े हो जाते हैं, सो यू शुडंट, यू नेवर शुड से समथिंग दैट कैन हर्ट एंड क्रश देयर सोल लाइक इन द स्पर ऑफ अ मोमेंट, और उसके लिए आपको बाद में अपोलोजाइज करना पड़े. क्योंकि आर्ग्यूमेंट्स में हमेशा ना ईगो आ जाती है बीच में, कि इसने मुझे ये बोला, आई विल से वन लेवल हायर थिंग जो इसको चुप करा देगी, इसकी ज़ुबान बंद करा देगी. एंड देन दूसरी बंदी को अगर ऐसे लगा तो अच्छा अब मैं इसकी ये बोल दूंगी ताकि ये चुप हो जाए और इसको नीचा दिखाना, इसने ये किया था. गर्ल्स का यही होता है, बॉयज़ का ये होता है कि वो लड़की को उसके कैरेक्टर पे कुछ बोल सकते हैं या फिर कुछ ऐसा बोल सकते हैं जो उनको बुरा लगा और उसको थोड़ी एग्जैजरेटेड वे में बोल सकते हैं. और अगर लड़की को बुरा लग गया तो लड़कियों की तरफ से हमेशा एक यही वेपन आता है, जो पास में लड़के ने हर्ट किया तो वो फिर से उठा के ले आएंगी. एंड दैट इज़ वेयर आई कम टू माई थर्ड पॉइंट, लेट द पास्ट be in the past, the past has passed. So please past wali baaton ko na lao, even if us pe bahut badi tumhari mahino tak fight chali ho, please us cheez ko tabhi sort karo. If you really like that person, if you really love that person, please keep in mind ke aap kuch aisi mean cheez na bol do jisme aapko baad mein regret karna pade. Aur apni past, for the girls specially, past ki baatein beech mein mat lao, because that, you know, ek बॉल होती है ना, उसमें आप एक और डेंट मार देते हो और वो फिर इवेंचुअली टूट जाएगी. जस्ट थिंक ऑफ योर रिलेशनशिप एज अ वॉल, एज अ स्ट्रांग वॉल. चाहे जितनी भी स्ट्रांग हो, जितनी बार वो तुम पास्ट के वेपन्स और ये सब हथौड़े मारोगे ना, इवेंचुअली वो बेस, यू नो, टूट जाएगा. सो आई रियली डोंट वॉन्ट दैट फॉर यू गाइज, इफ यू लव समवन दैट मच.
And for my fourth point that I really want to talk to you guys about is that nowadays in this, like in today's generation, the timing of your relationship, not the time, the duration of your relationship doesn't really matter. I've seen couples brag about how long they've been dating each other, how long they've been in a relationship, and still har dusre din unki fight ho rahi hoti hai. And I'm like, what the hell just happened? You guys, when I met you, you guys were so happy, you guys were so lovey-dovey, and har dusre din tumhari ladai ho rahi hai. So this, like, this duration doesn't matter at all. At the end, intentions of the person and the connection between you and the understanding and communication between you matters a lot. Even if you are on the first date, even if you've been dating for 5 long years, or even you've been in a relationship and you've made plans of your marriage, your families have introduced each other, just, you know, keep in mind that duration doesn't matter, and take one day as it comes, take a day as it comes, and try to build the relationship and put efforts into it. Brings me to my fifth or sixth point. Like, efforts are really attractive, and if you want to stay in a relationship, if you want to be with someone, regardless of if you're dating, you're serious, you're non-serious, anything, efforts do really matter. And girls ki sabse zyada yahi complaint rehti hai ki shuru mein to ye itna sweet tha, shuru mein hame pamper karta tha, shuru mein itni ladaiyan nahi hoti thi, shuru mein ye ladki nahi thi, fir wo aa gayi. You know, jab aap paida hue the to aapke mummy papa aapko kuchi kuchi poo karte the, aapko haath pakad ke chalate the, agar aap gussa ho jate the to kitna zyada manate the, aapke liye cheeze laake dete the. But agar ab aap 24-20 saal ke ho gaye ho, obviously your parents are not going to do that for you. So I really need you to understand ki har relationship ke alag alag phases hote hain. Do not make them complicated, because they're not as complicated as they seem to be. Just be straight up honest with the people. Agar aap apni taraf se chhota sa bhi effort dal sakte ho din mein, ek call karke haal chaal poochne ka 2 minute ke liye ki kaisa hai, kaisa raha din, that would mean the world to a person. I'm talking on normal terms. Mere liye to ye bahut zyada matter karta hai, koi ek baar phone karke pooch le mera haal chaal, and I feel like okay, baat ho gayi, and I really feel good about that. So yeah, that was another topic ki effort is really attractive. If you put in smallest of efforts, not each day, but time to time, jab bhi man kare, jab bhi man na kare, you know, jab tumhare beech mein ladai hoti hai, usko seedha solve karne ke liye, agar aap uske liye ice cream ya teddy bear le aoge, that's not gonna work zyada time tak. Agar aap beech beech mein jab sab kuch theek hai, fir bhi ekdam se koi silly effort kar doge na, that will mean the world to her or him. So try to do that. That will mean the world to the other person, and they will see ke, okay, this person is not only happy with me, but they are also making an effort to make me happy despite of all the things that went wrong in the past. The only people responsible for a breakup are the two people in the relationship or two people involved, because even if koi aur ladki aa jati hai, that's not her fault. Agar aapke relationship mein wo aa rahi hai, wo tod rahi hai, wo apna kaam kar rahi hai, usko tumhara banda pasand hai, wo apna kaam karegi. The worst reaction you can give at that point of time is to be all jealous, because you need to just build that strong connection with your guy ki कोई भी लड़की आ जाए यार, जिंदगी इतनी लंबी है, सुंदर से सुंदर लड़कियां मिल सकती हैं, सुंदर से सुंदर लड़कियां आके ट्राई कर सकती हैं, हैंडसम से हैंडसम हंक्स हम पे आके लाइन मार सकते हैं. यू नो हाउ मेनी DMs we girls get on a daily basis on Instagram and social media. We still stick to the guy we love. और वही चीज तुम अपने बंदे से एक्सपेक्ट करो. एंड अगर वो ऐसा नहीं ट्रेड शो करता, अगर वो ज्यादा इंक्लाइन हो रहा है उसकी तरफ, ज्यादा बातें कर रहा है और तुम्हें टाइम नहीं दे रहा, सो व्हाई द हेल डू यू वांट टू बी विद दैट पर्सन इन द फर्स्ट प्लेस? बिकॉज ऐसे बंदे के साथ जो तुम्हें इतनी इनसिक्योरिटीज दे, मैं तो नहीं रहना चाहूंगी, भैया मुझे माफ करो. हैव अ लिटिल फेथ, जब तक कुछ होता नहीं, हैव अ लिटिल फेथ कि वो बंदा अपने आप उस लड़की को समझा देगा. अगर इफ शी ट्राइज ऑन हिम एंड इफ यू आर हिज सिग्निफिकेंट अदर, it's the job of the guy to shut her away or keep distance from her and be with you, and it's the choice of the guy to shut you away and go into a relationship or build something with her.
you cannot do anything about it. So coming back to my first or second point, ki aap kisi ki life dictate nahi kar sakte. If the guy is fed up with you, if the guy is fed up with all the jhagdas, if the guy is fed up with your insecurities, eventually ye jo cheeze weak kar deti hai na aapki relationship ki wall ko, to fir wo wall dusri taraf, dusri ladki ki taraf, dusre ladke ki taraf gir jati hai, because they are getting something from the other person that you are not able to provide them. So just try to be a happy person, try to create good vibes. It's really important ki aap apne bande ke liye, apni bandi ke liye wo person bano jisse wo life ke sare chaos se जब आए ना तो आपके पास आके थोड़ा शांत हो सके, थोड़ी उसको खुशी मिल सके. इवन इफ वो 5 या 2 मिनट आपसे बात करे, यू एड वैल्यू टू हिज लाइफ, यू एड वैल्यू टू हर लाइफ, एंड यू मेक देयर डे अ लिटिल बेटर, अ लिटिल स्वीटर, एंड नॉट द ऑपोजिट केस कि आप 5 मिनट दिन में बात कर रहे हो उसमें भी आप पुरानी बातें लेके बैठ गए, या गॉसिप करने लगे, या झगड़े करने लगे. That will just bring on bad vibes, and that is not what I want for you, because you guys are my fam, and if anyone out there is doing that to their partners, please stop. Also, nowadays social media plays a very important role in not building a relationship but just showing off a relationship, that you have a relationship for the sake of showing a relationship to the people who are not in relationship और आर सिंगल, एंड यू जस्ट थिंक कि ये मेरे बंदे पे ट्राई मार लेगी, या फिर वो रिलेशनशिप में है तो उनको दिखाने के लिए, दैट वी आर बेटर ऑफ फ्रॉम यू. तो लोग ज्यादा फोटोज डालते हैं, और जिनकी प्रोफाइल अगर आप खोल के देख लो तो बस उनके सिग्निफिकेंट अदर्स के साथ ही पूरी फीड होती है, और उसके अलावा कुछ होता ही नहीं है. आई एम नॉट सेइंग दैट्स बैड, यू शुड रियली फील प्राउड टू बी विद द पर्सन, एंड वंस अ वाइल शो ऑफ करो, यार मेरी बंदी कितनी सुंदर है, मेरी बंदी की मैंने कैंडिड पिक खींची, देखो ये कैंडिड में भी कितनी अच्छी लगती है, एंड बंदों के लिए भी ही सो स्वीट, इसने मेरे लिए ये एफर्ट किया. बट यू डू नॉट नीड टू पब्लिसाइज एवरीथिंग यू डू, यू डू नॉट नीड टू मेक अप फॉर एवरी फाइट विद वन सोशल मीडिया पोस्ट ऑफ आई लव यू. आजकल ये ट्रेंड बहुत चल गया, एंड सबसे बड़ा ट्रेंड विच आई हेट दी मोस्ट इज ब्लॉकिंग पीपल. लाइक अगर आपके बीच लड़ाई हुई है उसको आप पब्लिक में क्यों लेके जा रहे हो? अगर आपके बीच फेस टू फेस लड़ाई होगी, आप ये तो नहीं कहोगे ना चल बाहर चल रोड पे लड़ते हैं, आप बैठ के आराम से सॉल्व करोगे, या अगर चीखोगे चिल्लाओगे भी तो एक कमरे के अंदर चीखोगे चिल्लाओगे ना, आप पूरी दुनिया के सामने थोड़ी करोगे. सो वाई यू आर चूजिंग सोशल मीडिया एज अ मीडियम टू शो योर एंगर, एंड ये साइलेंट सिग्नल्स देना एक दूसरे को, डीपियां बदल लेना, ढेर सारे हार्ट ब्रेक ब्रेकअप वाले कोट्स डालना. आई नो दैट यू आर इन पेन, आई नो यू आर हर्टिंग, आई नो यू वॉन्ट द पर्सन टू नोटिस दैट यू आर एंग्री, यू आर मैड एट देम, एंड यू आई नो यू वॉन्ट दैट पर्सन टू फील लाइक फील गिल्टी एंड कम अप टू यू एंड अपोलोजाइज. दैट्स द मेन थिंग वी वॉन्ट फ्रॉम गाइज वेन दे जस्ट स्क्रू अप विद आर माइंड. But social media is not the way to do it. Keeping your relationship private or keeping your relationship a secret. Privacy or secrecy ke beech bahut bada difference hai. You should never keep your relationship or the person you are with a secret. Sabko pata hona chahiye, okay, something is in between them and they're cute or everything. But you don't need to shove your relationship down to other people's throats on social media. Like whenever I'm swiping up, I need to see your faces just tugged onto each other. That's so annoying, and that's so not cool, that's so like blah. That's just my opinion. Please do not get offended if you do it. You be you, whatever floats your boat. Agar aapka relationship sach mein bahut acha hai aur har din aapka itna phoolon bhara, khushhal bhara, if your life is a bed of roses, I couldn't be more happy for you. But for a fact, I know ki jo relationship mein sabse zyada insecurities aur sabse zyada jhagde hote hai na, उन्हीं को अंदर से ये प्रिटेंड करने की नीड सबसे ज्यादा होती है कि लुक वी आर हैप्पी, लुक वी आर टुगेदर, लुक वी आर स्टिल विद ईच अदर. एंड वाइल दैट्स अ ग्रेट थिंग दैट यू आर टुगेदर, बट ये इनसिक्योरिटीज और अपने अंदर के वॉइड को सोशल मीडिया से फिल करना इज रियली बैड. और अगर उसमें भी अगर आप एक दूसरे से भी ये माइंड गेम्स खेलते रहोगे ना कि ये मैं कोट डालूंगी, या ये मैं इसको बोलूंगी, या फिर मैं इसको ब्लॉक कर दूंगी तभी ये सीधा होगा, तभी इसको मेरी कदर समझ आएगी, दैट्स नॉट द काइंड ऑफ वे जो बहुत टाइम तक आपको हेल्प कर पाएगी. इवेंचुअली द गाय और द गर्ल जिसके साथ भी आप ये कर रहे हो वो फेड अप हो जाएगा. सो तभी वन ऑफ द मेजर रीजंस आई एम अगेंस्ट अ रिलेशनशिप इज द भूख, द हंगर
to just show your relationship, to just show your partner to the world, yaar, ye jo relationship, pyar, ये जो होता है ना बहुत प्योर चीज होती है और इस प्योर चीज को जितना आप अपने मन में छुपा के रख सकोगे जितना आप दो लोग अकेले में वो फीलिंग एंजॉय कर पाओगे ना उतना ही बेटर है. ऑल इन ऑल आफ्टर ऑल दीज टॉक्स फॉर मी पर्सनली लव शुडंट बी अबाउट एक्सपेक्टेशंस. लव शुड बी अबाउट स्मॉल लिटिल थिंग्स एंड एफर्ट्स. लव शुडंट बी अबाउट showing off on social media. Love should be about being proud of the partner and once a while making an effort to just make them feel ki look, I'm really proud and blessed to have you in my life, be it on social media ya personally jaake batao jisko jo way achhi lagti hai. Agar aapki partner ko acha lagta hai ki koi mere bare mein social media post dale and agar aapka way ye hai main to personally bolunga. But you have to think ki uske liye kya matter karega because your main aim is ki usko acha feel karana hai. To उसको फेस पे भी बोल दो बट इफ शी रियली फील्स के सोशल मीडिया पे डाल के उसको ज्यादा खुशी मिलेगी. वंस अ व्हाइल यू कैन डू इट इवन इफ यू डोंट लाइक इट. सो व्हाटएवर फ्लोट्स योर बोट फाइंड अ बैलेंस बिकॉज आई नो द पीपल हु आर इन लव उनकी बहुत ही ज्यादा कॉन्ट्रास्टिंग पर्सनैलिटीज हो सकती है एंड इट्स रियली मैजिकल एंड इट्स रियली वियर्ड कि कैसे इतनी ज्यादा ऑपोजिट्स अट्रैक्ट वाली वही पर्सनैलिटीज कैसे यू नो एकदम सिंक्रोनाइज हो जाती है. सो जस्ट फाइंड अ बैलेंस क्योंकि आज के वर्ल्ड में डिस्ट्रैक्शंस और you know fucked up चीजें इतनी ज्यादा है कि your relation can get screwed and if you don't want that you have to find a balance with what you like and also 50% of what your partner likes or dislikes. तो उसका balance बना के ही चलना पड़ता है. किसी एक बंदे की relationship में नहीं चल सकती even if you are dominant or not. मेरे पास सबसे ज्यादा questions यही आए हैं how to deal with rejection and how to deal with breakup and उस सबका एक center point यही है. I will keep it very brief and short. उस सबका center point यही है you need to be in love with yourself. खुद के लिए समझाना इतना कंफर्टेबल होना अपने आप में बहुत जरूरी है कि आपकी पूरी लाइफ किसी एक पर्सन पे डिपेंड ना हो. दैट्स रियली इंपॉर्टेंट. सो जब भी अगर आपको किसी पे क्रश है और आप किसी को जाके बताते हो एंड दैट डजंट वर्क आउट वो आपकी इंसल्ट भी कर दे बड़ी से बड़ी यू शुड नो कि यू आर बेटर देन दैट. और अगर आपका इतने साल बाद भी ब्रेकअप हो जाता है एंड यू गाइज आर नॉट टुगेदर आपकी बहुत सारी मेमोरीज जुड़ी हुई हैं एक साथ. आई नो हाउ टफ इट कैन बी बिकॉज देयर इज अ पॉइंट ऑफ टाइम जब आप किसी को डेट कर रहे हो तो आप किसी के साथ रिलेशनशिप में होते हो यू स्टार्ट डूइंग एवरीथिंग टुगेदर. अगर आपको बाहर जाना है अगर आपको अपने लिए शॉपिंग करनी है उस पर्सन को अपनी लाइफ का पार्ट बनाना चाहते हो. और बहुत बार ये होता है कि हर चीज में आपको उनकी याद आने लगती है एंड यू जस्ट रिमेंबर दैट and just go into your own thoughts. But it's really important कि आप अपने relationship के बीच भी ये mind में ना रखो कि breakup हो गया तो क्या होगा पर इतना जरूर mind में रखो कि this person is not my whole life. So आप अपना time निकालो अपने लिए खुद shopping जाओ दूसरे friends के साथ shopping जाओ talk to your friends talk to your parents talk to your family anyone that you like and trust और उनके साथ भी थोड़ा time spend करो ताकि अगर आपका God forbid breakup हो जाता है जिससे आप बहुत close और attach हो तब भी आपके पास वो लोग हैं जिनके साथ आप वही same experiences share कर चुके हो so that अगर आपको थोड़ा सा त्यार होके बाहर shopping पे जाना है तो आपको उस बंदे की याद ना आए. So I would really like to give this main advice or just a suggestion कि अपनी life को किसी एक पे base मत रखो. अपनी life को अपनी लाइफ रखो उसकी लाइफ को उसकी लाइफ रहने दो. हर चीज का तुम्हें भी उसकी लाइफ में पार्ट बनने की जरूरत नहीं है. टेक योर ओन टाइम टेक योर ओन स्पेस एंड ब्लॉसम इनटू इट. बट या गर्ल्स का ज्यादातर मैंने ये केसेस देखे हैं मेरे फ्रेंड सर्कल में मेरे खुद में कि इफ यू लव समवन यू आर रेडी टू चेंज योरसेल्फ फ्रॉम हेड टू टो फॉर देम फिजिकली मेंटली यू कैन सपोर्ट. कितना भी आप किसी के लिए कुछ भी कर दो ना कुछ भी दे विल स्टिल थिंक अबाउट देमसेल्फ फर्स्ट एंड दैट्स अ फैक्ट ऑफ लाइफ. So, I don't think के parents से ज़्यादा कोई again bringing the topic of parents से ज़्यादा कोई selfless हो सकता है. So you need to watch my parents वाली video if you are interested in such kind of topic. But for a relationship, you both belong to different backgrounds, different families, and your upbringings are really different. So चाहे जितना भी disparity और differences हो जाए पहले बंदा अपने बारे में ही सोचेगा. और अगर बहुत टाइम से एक बंदा या बंदी अपने बारे में नहीं सोच रही एंड दे आर इन फुल ऑन सपोर्टिंग यू बीइंग देयर फॉर यू और आपकी बकवास और आपके झगड़े बिना बात के भी सह रहे हैं देयर विल कम अ पॉइंट दैट देयर विल स्टार्ट थिंकिंग अबाउट देमसेल्व्स बिकॉज
ह्यूमन नेचर ही ऐसा होता है, कोई भी बहुत ज्यादा टाइम तक या एंड तक ये नहीं कर सकता कि सिर्फ आपके बारे में सोचे, अपने थॉट्स और अपने रिएक्शंस को शट डाउन करके. सो शुरू से एक ऐसा रिलेशनशिप अपने आप से पहले मेंटेन करो कि बिना किसी के भी यू नो आप खुश रहो. अगर आप किसी रिलेशनशिप में आते हो और अगर आपको कुछ लेस फील कराते हैं, कुछ बहुत अच्छा फील कराते हैं, टेक इट इन अ न्यूट्रल वे. किसी भी चीज को एट द एंड ऑफ द वर्ल्ड टाइप का मत मानो. नथिंग इज अ मेक और ब्रेक. सो जस्ट काइंड ऑफ स्टे चिल. आई वुड रियली वॉन्ट ऑल ऑफ यू कि रिलेशनशिप्स को इतना कॉम्प्लिकेटेड मत बनाओ. चिल करो दिमाग से, बिकॉज हर चीज में इतना ज्यादा सोचने की जरूरत नहीं है. बिकॉज ये रिलेशनशिप मेरे लिए ज्यादा मैटर करता है. वॉट वी हैव इज मोर इम्पॉर्टेंट देन एनी लड़ाई, एक्सेप्ट इफ एनीथिंग लाइक इफ योर पार्टनर इज अ मेल शॉविनिस्ट पिग और इफ ही सेक्सिस्ट और एनीथिंग लाइक दैट. बट इफ ही इज अ नाइस पर्सन एंड यू नो इट, यार आपको इतने टाइम में पता चल जाता है. इफ ही इज अ नाइस पर्सन, cut him some slack. If she's a nice girl, she cares for you, she knows what you want, she supports your dreams and aspirations, just cut her some slack. If she is a little bit oversensitive, if she cries, just hug her, support her and tell her that you're sorry and just try to make it work. And yeah, that is what I want to say. Relationship mein padhne ki koi jaldi nahi hai baba, bahut zyada drama ho jate hain. करना है करना, शादी करना, सब कुछ करना. आई एम अगेंस्ट मैरिज बट वी विल टेक दिस टॉपिक इन अनदर पॉइंटलेस स्टोरीज विद अदिति इफ यू गाइज वॉन्ट मी टू डू इट की वाई आई एम अगेंस्ट मैरिज. सो दैट इज इट फॉर टूडेज हैशटैग पॉइंटलेस स्टोरीज विद अदिति. आई एम सुपर हैप्पी कि ये वीडियो मैंने बिना रोए निकाल दी, बिकॉज लास्ट वीडियो वॉज अ डिजास्टर. एंड क्योंकि मुझे अब रिलेशनशिप में बहुत ज्यादा टाइम हो चुका है, so memories have faded away and that is what love and relationships do to you. They make you stronger that I am able to talk about certain things jo mere liye ek time pe itni zyada matter karti thi ke you know that scene jo hum sabne life mein experience kiya hai ke raat ho chuki hai, aapki chat kisi se ho rahi hai aur bahut zabardast jhagda ho chuka hai, you are like on your pillow is wet, there are tears streaming down your eyes and you're just trying to control your वो रोने वाली साउंड एंड यूर जस्ट बिकॉज एवरी वन विल नो द मोस्ट रियल आई कैन गेट टू यू गाइज विदाउट शुगर कोटिंग एनी थिंग इन लाइफ. या ये हो चुका है एंड इस फेज से गुजर के भी नाउ आई फील प्रिटी एम्पावर्ड, प्रिटी स्ट्रांग टू टॉक अबाउट माई पर्सनल लाइफ एंड शेयर सच पॉइंटलेस स्टोरीज दैट होपफुली मेक अ पॉइंट टू यू एंड इन योर लाइफ. सो इफ यू कुड रिलेट टू एनी थिंग प्लीज नीचे कमेंट करो एंड मुझे अपना एक्सपीरियंस बताओ. या फिर कोई चीज़ खराब लगी, कुछ लगा कि ये क्या स्टूपिड बातें कर रही है लड़की एंड ऑल ऑफ दैट, कुछ भी लगा प्लीज साउंड ऑफ बिलो. आई वुड लव टू हियर कि मैं गलत हूँ एंड योर रिलेशनशिप हैज सर्वाइव्ड थ्रू ऑल ऑफ दीज थिंग्स. आई मेक अ लॉट ऑफ फन वीडियोज. अगर आप पहली बार मेरी ये वीडियो देख रहे हो तो मैं ऐसी जनरली नहीं हूँ, इतना शांत नहीं होता यहाँ पे. वी मेक अ लॉट ऑफ गुड वीडियोज. आई वुड लव इफ यू गाइज ज्वाइन माई फैमिली एंड हिट सब्सक्राइब, हिट द बेल बटन सो दैट वी रीच 100K सुपर डुपर सून दिस मंथ एंड देन विल पार्टी. एंड या प्लीज लाइक दिस वीडियो इफ यू कुड रिलेट टू इट, कॉमेंट जरूर करना, शेयर करना. इफ देयर इज अ फ्रेंड जिसको नीड है लाइफ में किसी भी सोल्यूशन की, या फिर ये वीडियो उसको किसी भी वे में हेल्प करेगा, आई वुड रियली लव कि आप ये वीडियो शेयर करो. एंड फॉलो मी ऑन माई सोशल मीडिया समवेयर हेयर बिकॉज मैं वहां पे ज्यादा फन हूँ. माई इंस्टाग्राम इज प्रीटी फन, सो यू गाइस शुड डेफिनेटली फॉलो मी. एंड दैट इज वॉट आई हैव टू से. आई विल सी यू नेक्स्ट टाइम. बाय.